पटना वाटरफॉल का ये सफ़र इतना एंजॉय करा हमने कि बता नहीं सकते। बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट, बहुत ही प्यारा झरना, और सब लोग सब साथ में थे। यहाँ पे देखो, अयांश को कंडाली लग गई थी तो बहुत रो रहा था, क्योंकि जरा सी ये पत्ती चुभ जाती है ना, बहुत इरिटेशन करती है। उसके बाद हम नीचे को गए सीधा, और यहाँ पे रास्ते में कहीं कहीं लोगों ने अपने लिए दुकानें बना रखी थी, ऐसे सजा रखे थे पिलर्स। तो यहाँ पे मैं शो करा रही हूँ कि यहाँ पे भी आप दुकान रख सकते हैं अपनी। उसी की साइड में यहाँ पे बह रहा था बड़ा ही प्यारा झरना। मन तो कर रहा था मेरा कि यहीं पे आराम कर लूँ, यहीं पे अपना बोरा बिस्तर लगा दूँ। इतना प्यारा झरना, इतना साफ़ पानी, खुला आसमान, और क्या चाहिए हमें। और उसके बाद हम चलते हैं सीधा नीचे को। लेट्स गो। चाय का आनंद लेते हुए यहीं पे सफ़र शुरू करते हैं। हरे कृष्णा, बाय बाय।